हेलो एवरीवन, माई से पंकज शर्मा फ्रॉम माई चैनल टेक्निकल ज्ञान। और दोस्तों, आज मैं आप लोगों को कैनन की 700D की रिव्यू और आपको अनबॉक्सिंग में दिखाने वाला हूं। और दोस्तों, मैंने आज ही मार्केट से इसको मैंने परचेज़ किया है। और दोस्तों, मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि मैं इसको अनबॉक्सिंग करके आप लोगों को दिखाऊं, ताकि आप लोग भी इसको एंजॉय करें और आप लोग को भी ये समझ में आए कि ये कैनन एक्चुअली इस बक्से के अंदर में क्या क्या एसेसरीज ये दे रही हैं। सो दोस्तों, चलिए अब हम लोग देखते हैं कि इस बॉक्स के अंदर एग्जैक्टली क्या क्या चीज़ें हैं। दोस्तों, ये कुछ मैनुअल्स हैं, इसे हम लोग बाद में देखते हैं। और ये है 16 GB की एक मेमोरी कार्ड है। अब देखते हैं क्या है इसके अंदर। ये रहा हमारा फाइनली कैमरा। बहुत अच्छी तरीके से इन्होंने पैकिंग किया है, हालांकि बहुत कॉस्टली है तो पैकिंग करना तो बनता है। ये रहा दोस्त फाइनली हम लोग का कैमरा, जिसके लिए हम लोग वेट कर रहे थे। आप लोग इसको देख सकते हैं अच्छे से। इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और इसका मैट फिनिश है। जो ग्रिपिंग जनरली होती क्या है कि कैमरा हमारे यहाँ से स्लिप खाती है, बट इसमें ऐसा कुछ है नहीं। बहुत ही रफ और मैट फिनिश दिया है, जिससे स्लिप का कोई चांस ही नहीं बनता है। आई थिंक इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, मुझे तो पसंद आई है दोस्तों, अच्छी है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कैमरा के बाद। आई थिंक ये बैटरी चार्जर की वायर है, ठीक है। ये एक डेटा केबल उन्होंने भी दिया है। और ये रहा हम लोगों का बैटरी, जो कैनन इस पर लिखा हुआ है, कैनन बैटरी पैक LPE8। देख सकते हैं आप लोग निकाल के भी दिखा दे रहा हूँ। और ये रहा बैटरी का चार्जर, तो देख सकते हैं। और ये है बेल्ट आपका, जो जब हम लोग जब ट्रैवलिंग करते हैं तो ये जनरली बहुत हेल्पफुल होता है। ये बेल्ट है उसका। और दोस्तों, ये रहा हम लोगों का लेंस। कैनन ने इस पैक में 2 लेंस दिया है। एक पहला लेंस ये है और आई थिंक दूसरा लेंस इसके अंदर दिया है दोस्तों। तो फाइनली दोस्तों, इसमें अभी और कुछ है नहीं। लास्ट एक लेंस दिया है इन्होंने। कैनन की खासियत ये है कि इनकी लेंस खुद की अपनी बनाई हुई रहती है, ये किसी और की लेंस यूज़ नहीं करते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कैनन 700D के साथ 2 लेंस दे रही हैं। दोस्तों, ये आप देख सकते हैं लेंस, जो कि 80 to 55 mm तक की है, जो जनरली हम लोग इनडोर में इसको यूज़ करते हैं। और दूसरी लेंस जो है वो है हमारी 55 to 250 mm, जो हालांकि बेसिकली हम लोग इसको आउटडोर में यूज़ करते हैं। दोनों लेंस बहुत ही अच्छी हैं। तो दोस्तों, चलिए अब इसको हम लोग असेंबल करते हैं। तो पहला हम लोग देख सकते हैं कि एक 16 GB का मेमोरी कार्ड है। सो फिलहाल इसको हम लोग लगा देते हैं इसके अंदर। दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं इस साइड में यहाँ पे कार्ड डालने के लिए जगह बनाई हुई है। इसको हम लोग सिंपली ऐसे इसको पुल करेंगे और इसको फ्लिप अप करेंगे और इसको इसे हम लोग इसके ऊपर इंसर्ट कर देंगे। चलिए, हमारा कार्ड चला गया अंदर। इसको बाकायदा से लॉक कर देंगे। और देन अब बारी आती है हमारी बैटरी की। देखिए, यहाँ पे बैटरी का भी साइन दिया हुआ है, कैसे इसको ओपन करना है। सो आप लोग बी केयरफुल, जब भी नया इसको आप लोग बैटरी डालें तो इसके साथ जोर जबरदस्ती ना करें, जस्ट इसके इंस्ट्रक्शन मेनू को फॉलो करें। आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझ में आ जाएगा कैसे क्या करना है।
चलिए दोस्तों, अब इसके हम लोग उसके अंदर बैटरी डालते हैं। ये बैटरी हम इस डायरेक्शन में डालेंगे। सिंपली इसको पुश करना है और देखिए कैसे लॉक हो गया। इसको फिर से इसको प्रेस करें, लॉक हो जाएगी। तो हमारी बैटरी इन हो गई। अब बारी आती है हमारे लेंस लगाने की। देखिए कितने अच्छे इन्होंने एक लेंस शटर कवर दिया है। इसको हम लोग खोलेंगे, एंटी क्लॉकवाइज इसको घुमाएंगे हम लोग, सिंपली ओपन हो गया। अब बारी आती है हम लोग इस इंडोर लेंस को लगाते हैं। बी केयरफुल विथ योर लेंस। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक यहाँ पे वाइट डॉट दिया हुआ है और ऐसा ही सिंबल आपको यहाँ भी मिल जाएगी। तो इसका मतलब ये है कि आपको ये इंडिकेशन देती है कि आपको जब लेंस इस पर सेट करें तो बिल्कुल इसके फेस टू फेस को रखें, हल्का सा पुश करें और इसको फिर क्लॉकवाइज इसको घुमा दें। एक टिक एक आपको आवाज़ आएगी, इसका मतलब आपका लेंस प्रॉपर्ली लॉक हो गया। ये लेंस का फ्लिप कवर है, इसको भी ओपन करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो दोस्तों ये हम लोगों का ऑलमोस्ट सेटिंग हो गया है। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है दिखने में। ये बहुत ही इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। सो फ्रेंड, अब तक का ये आप लोगों ने अनबॉक्सिंग देखा और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। और इसके सारे फंक्शन आपको मैं दूसरे वीडियो में आपको डिटेल में मैं आपको दूंगा। और दोस्तों ये कैमरा मैं आपको जो बता रहा हूँ, जैसे कि ये आपका बिगनर्स लोग के लिए जनरली मैं रेकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि ये बिगनर्स से थोड़े अपर लेवल की कैमरा आ जाती हैं ये 700D। और दोस्तों ये कैमरा जनरली आपको वीडियोग्राफी के लिए बहुत बेस्ट कैमरा है। सो मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आप लोग को यूट्यूब और कोई वीडियो शूट करना है तो उसके लिए 700D बेस्ट है, गो फॉर दैट। और अगर आउटडोर में आपको फोटोग्राफी की भी अगर आप शौकीन हैं तो भी आप 700D आप कैमरा ले सकते हैं, अगर आप लोग अफोर्ड कर पाएँ, क्योंकि जनरली ये थोड़ा कॉस्टली आ जाती है। जैसा कि दोस्तों इसकी मार्केट प्राइस जो है, जो MRP है वो है 46,995। बट दोस्तों मैं आप लोग को ये रिकमेंड करना चाहता हूँ कि आप लोग जब भी कैनन का या कोई भी चीज़ ले तो वो जनरली ऑनलाइन ना लें, क्योंकि उसमें क्या है कि वो कैसे आएंगे, किस तरह ट्रांसपोर्ट से आएंगे, क्योंकि बहुत ही सॉफिस्टिकेटेड प्रोडक्ट है। तो कभी भी आप लोग ऑनलाइन में ना जाएं, डायरेक्टली थोड़ा मेहनत होगा। आप लोग थोड़ी लोकल कैनन के किसी भी रजिस्टर्ड स्टोर में जाइए, शोरूम में जाके आप लोग ये परचेस कर सकते हैं। और आप लोग को वहाँ पे अच्छा बार्गेन में भी ये मिल जाएगा। जैसा कि मैंने उनके साथ बहुत ही बार्गेन करने के बाद ये मेरे को 42,000 में मेरे को मिला है, जो इस प्राइस में मैं बहुत हैप्पी हूँ। फिलहाल दोस्तों टेक्निकल ज्ञान में आज के लिए बस इतना ही। मैं आपको अगले वीडियो में इसकी सारी डिटेल में आपको इसके फीचर्स के सारे डिटेल में आपको डिटेल में बताऊँगा। फिलहाल के लिए टेक केयर, बाय बाय। और आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा।